राम राम सा पापा मम्मी रसोई मारवाड़ी में आज मैं आपने सुबह री भाग दौड़ माईने झटपट बने जो नाश्तो बनावनी बताऊंला जो प्रोटीन युक्त वेला इन साथ इन पाड़ी सब्जियां इस्तेमाल करला जो बच्चा ज्यादातर खावनी प्रिफर नहीं करिया करे। इन वास्ते इन नाश्ते में डालन वास्ते मैं 6 तरह की अलग अलग तरह की दाल ली हूँ। वे सब दाल 2-2 टेबल स्पून है और 2 टेबल स्पून मैं चावल लिया हूँ। इन सब ने अपा एक छलनीर में डाल ने धो लेवा, धोना बहुत जरूरी है। मैं अट्ठा 6 तरह की दाल ली हूँ कि सब दाल 2-2 टेबल स्पून है, कुल मिलाने 12 टेबल स्पून दाल है। यदि आपरे घर में कोई दाल नहीं हुए तो उन्हें पति जे आप दूसरी दाल कोई भी ले लीजो, ठीक है 2 टेबल स्पून होनी चाहिए। कुल मिलाने आपने 12 टेबल स्पून दाल लेवनी है और 2 टेबल स्पून चावल लेना है। और नाश्तो जो मैं बना रही हूँ 5-6 लोगों वास्ते सफिशियंट है। अब इन सब दाल ने न चावल ने अपा भिजाने रख देवा। दाल ने मैंने थोड़ा बहुत पानी रखना दाल ने, जिन कारण कि दाल पानी ने एब्जॉर्ब करिया करे। कम दालो ला तो पानी दाल आप सूखी सूखी रह जावेला, इस वास्ते दाल में थोड़ा बहुत पानी डाल ने रखना। इन दाल ने अपा 3 घंटा वास्ते छोड़ देवा। 3 घंटा में दाल अच्छी भीगना तैयार हो जावेला। अब दाल ने भिगाना रखे ना 3 घंटा हो गया है। 3 घंटा में दाल अपन अच्छी भीगना तैयार हो जावे। आप किकर चेक करो ला, छोटी दाल तो जल्दी भीग जावेला। बड़ी वाली चना दाल है आ लेना तोड़ न देख लियो, आ बराबर टूट रही है देखो, तो मतलब अच्छी बीजने तैयार होगी। तो सब दाल अच्छी तरह बीज गई। अब इन दाल अपा पानी निकाल लेवा और इन्हें साइड में रख देवा। अब आप मिक्सी रो जार लिए हाँ, इनमें सब पहले अपा आल रो एक पीस लियो हूँ मैं। आल पीस ना धोने मैं छील लिया हूँ। हमेशा हो सके तो आप कच्ची आल लीजो। आल ऐसी चीज है जो ज्यादातर बच्चा खाया नहीं करे, पर सब्जी बनाओ तो खावे नहीं। आल नहीं तो पीस नहीं इनमें डाल अपा तो बच्चा आराम हो खा लेला, वहाँ ध्यान भी नहीं पड़ेला कि इनमें आल डाल ओड़ी है। आल ना जिका भी गुण हुए वे सब बच्चा ने मिल जावेला। आल की बहुत ही फायदेमंद होया करे, पण हार्ट रे वास्ते भी अच्छी होया करे, अपन बॉडी वास्ते बहुत अच्छी होया करे। तो आल जरूर खावनी चाहिए। तो इन आल ने सब पहले अपा पीस लेवा। आल ने अपन एकदम मही पीस ने तैयार करनी है। इस थोड़ा सा पानी डाल देंगे, कई आल है बच्चा ने देखनी नहीं चाहिए। इस अच्छी मही पीस ने तैयार करला। इन तरह देखो अपन आल है अच्छी पीसी ने तैयार होगी है। अब दाल इनमें डाल दें अपन। दाल ने पीसन वास्ते अपन पानी ऐड करना पड़िया करे, पर पानी ऐड करा जी बदले में अपन आलिस डाल दे। आल मन थोड़ा पानी हुआ जी को जवाल पर इनमें ना पर अपन थोड़ा पानी डालना पड़ेगा। आप और भी पानी कम डालनी चाहो तो इनमें काकड़ी वगैरह वे वही काटने डाल सको। तो दाल अपने अच्छी महीन पीसी तैयार होगी है। इन तरह महीन पीस ने तैयार करनी है दाल ने। इन्हें पीसन मैंने मैं लगभग 2 टेबल स्पून जो तो पानी डाल लियो। 1 टेबल स्पून आल मैंने डाल लियो, 1 टेबल स्पून हो तो इनमें डाल लियो। अब इन आप एक पहले मैं निकाल लियो, साइड में रख दें। अब बचोड़ी दाल पीसन वास्ते आप 1 टमाटर लिए हाँ, टमाटर न पा काटने से ऊपर न पीस ले। कि बहुत सा बच्चा लोग टमाटर भी नहीं खाया करे, तो टमाटर भी इनमान इन तरह डाल दूँ। तो टमाटर भी पीस गया है। अब इन मैंने दाल डाल दें। अब पूरी दाल डालने पीस ले। आप अब इन दाल ने पीसने वास्ते थोड़ा सा इनमें पानी डाल दें। आप इन तरह देखो महीन दाल पीसी ने तैयार होगी है अच्छी। इन तरह महीन दाल पीसने तैयार कर लेंगे। अब इन दाल ने भी अपा पहली वाली दाल में निकाल दें। अब आप देख रहे हो आ दाल हरे कलर की दिख रही है, क्योंकि इन मैंने अपा आल घालने पीसे। इनमें अपा टमाटर घालने पीसा देखा दाल कलर देखो अलग आया, लाल कलर दिख रही है। इन तरह कोई बच्चा रहे बड़ा सबर पेट मैंने सब्जियाँ जाओ परी। अब दाल ने अच्छी तरह पर मिक्स कर लिया, क्योंकि कोई अलग अलग नहीं दिखे दाल। मैं कुछ सब्जियां इनमें नपा और डाल दें। जो मैं 2 हरी मिर्ची ली हुई हूँ, हरी मिर्ची ये काट नहीं मैं डाल दें। आप बच्चा हरी मिर्ची नहीं खाता हुआ तो इन जगह में आप हरी मिर्ची ने दाल के साथ ही पीस लीजिए। अब मैं 1 मीडियम साइज रो प्याज लिया हूँ, जिन्हें मई काट लिया हूँ और भी मैं डाल दें। आप चाहो तो हरा प्याज भी डाल सको इनमें, ग्रीन प्याज भी अच्छा लगे। अब मैं 8-10 कड़ी पत्ता लिया हूँ, जिन्हें पतला पतला काट लिया हूँ। कड़ी पत्ता ने काटने डाला का जो फ्लेवर बहुत अच्छा आया करे। 1 टीस्पून वजीते मैं सौंप ली हुई हूँ, सौंप इनमें डाल दें। 1 टीस्पून वजीते मैं आका धना लिया हूँ, अभी मैं डाल दूँ। 2 मैं लाल मिर्चा ली हुई जिन्हें इन तरह पतली पतली काट ली। आपने कनाडी कटोरी मिर्चा नहीं हुए इन जगह में तो आप चिली फ्लेक्स डाल सको। चिली फ्लेक्स नहीं हो तो लाल मिर्ची पाउडर डाल दीजो। एडी की कटोरी दिखण में अच्छी लाग गया करे। अब इनमें 2 टेबल स्पून वजीता हरा धना डाल दी। हरा धना आपने पसंद रही साबु कम पत्ता भी डाल सको बोले। पाव छोटो चम्मच वजीती मैंने हल्दी डाल दी। पाव छोटो चम्मच वजीती हिंग डाल दी। 1 टीस्पून वजीता अदरक रो पेस्ट डाल दी। 1 टीस्पून वजीते इनमें नमक डाल दी। अब इनमें अपा 3 टेबल स्पून वजीते गाजर डाल दें। गाजर ने मैं कद्दूकस कर ली। कद्दूकस करी तो गाजर के बाहर नहीं निकलेला, नाश्ते रमाई न रहेला और खाने में भी अच्छी लगेला। बस सब ने अपा अच्छी तरह मिक्स कर लिया।
और नाश्तो में आपने 3 तरह बनाने बताऊला। आपने जिको सुविधाजनक लगे उन हिसाब आप बनाने तैयार कर लीजिए। बहुत ही हेल्दी नाश्तो होया करे। आप चाहो तो रात रख दाल भिंजाने रख दीजिए तो सुबह आप नाश्ते टाइम फटाफट भिंजोड़ी तैयार मिलेगा आपने दाल। तो आप 5-10 मिनट में नाश्ता बनाना तैयार कर लो। अब अच्छा कलर वास्ते इनमें मैं आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची डाल दूँ, जिन्हों कोई एक नाश्ता पड़ा दिखने में भी अच्छा दिखेला। कश्मीरी लाल मिर्ची जो कोई कलर अच्छा आया करे पर तिक्कापन ज़्यादा नहीं होया करे। देखो दाल तो अच्छा कलर दिखने डूब गया भाई। आप चाहो तो इनमें हरी सब्जियां भी डाल सको। इनमें क्या आपने पालक डालना हो तो पालक भी डाल सको। बच्चा मेथी खाता हो तो मेथी भी डाल सको, क्योंकि ज़्यादातर बच्चा ना कि मेथी रो कड़वापन ला गया करे तो बच्चा खाया नहीं करे। इस वास्ते मैं इनमें डाली नहीं हूँ। आल का ये कड़ोपन नहीं हुए न फ्लेवर भी नहीं आवेला आल रही मैंने इस रास्ते में आल डाल दी। आप देखो इन तरह ऊपर गाढ़ो बनाना तैयार करना है, ज़्यादा पतलो नहीं होना चाहिए। अब मैं आपने बताऊँ कि इन गोलने पर 3 तरह की कर इस्तेमाल कर सका। तो आम एक रोटी ली हुई हूँ पर रात रोटी बच जावे का तो उन्हें इस्तेमाल आप कर सका। नहीं तो आप चाहे फ्रेश रोटी बनाने भी ले सको, या सुबह रोटियां बनाई वहाँ दोपहर चाय के साथ आप इन्हें ले सका। तो आप कोई भी बनोड़ी रोटी वह भी आप ले लो, उन माता इन गोलने लगा दी आप अच्छी तरह फैला दी इन्हें गोलने। गोल आप कम बतो आप हिसाबू लगा सको, ज़्यादा लगाना ज़्यादा भी लगा सको, पर पूरा एरिया अपन कवर हो जाना चाहिए। खड़े रोटी रो पार्टी बचना नहीं चाहिए। ये खाने में अच्छा लगे था भी नहीं पड़ेला कि नहीं रोटी बनी उड़े। नाश्ता बहुत ही सुंदर बनने तैयार होया करे, पर रोटी वेस्ट भी नहीं वेला, नाश्ता भी अच्छा बन जावेला। अब आप चाहो तो इन्हें यूँ ही पका सको, पर मैं हमारे घर में ऊपर थोड़ा सा कांदा लगा दिया करूँ कि दिखने में अच्छा लगे, खाने में भी स्वादिष्ट लगे। एड़ा पतला पतला कांदा काटने डालना ऊपर, ज़्यादा ज़्यादा कांदा नहीं होना चाहिए, पतला पतला कांदा दे इन कांदा अपन डाल दी। दिखने में कितना सुंदर लग रहा है। मैं पाकते पान तवा गर्म हो गया है, तवा माता पाके थोड़ा सा तेल लगा देना, थोड़ा सा लगाना। आप चाहो तो नॉन स्टिक तवा माता बिना तेल ही बना सको भले, पर थोड़ा तेल लगाओ तो अच्छा लग गया करे। अब जिन साइड रे मैंने आप दाल लगे या के इन्हें उल्टो रख दियो ना, इन तरह इनमें कोई भी निकलेला नहीं, सब चिपक जावेला। और जिन टाइम आप पकती वे साइड बाई साइड अपने के दूसरी रोटी माते भी लगाने तैयार कर ली हूँ। मैं इनमें लहसुन वगैरह नहीं डाली हूँ, आप चाहो तो लहसुन भी डाल सको। लहसुन ने भले है क्या दाल पीसता हुआ उन टाइम आते आते पीस ली हूँ, मैं साइड में रख दें। अब रोटी ने पाची देख लें, रोटी आराम में निकल जाओ, मैंने पलट देना। देखो दिखने में कितनी अच्छी लग रही, और लगे ही नहीं रोटी भंजोड़ो नाश्ता है। जब तक दाल लग गई उतनी देर में अपने देखो आराम में पक गई। मैं कांदा वगैरह कोई निकलिया नहीं, सब चिपक गया अच्छी तरह। देखो इन तरह लगाने से ऊपर तो अपन मसालादार बने और नीचे अपन रोटी क्रिस्पी हो जाया करे, तो खाने में बहुत अच्छी लगे। मैं तेल एक वाली खाली तवर लगाई हूँ और मैं तेल नहीं लगाया बिल्कुल भी, और बहुत कम तेल दे मैंने बनना तैयार हो जाए। इन तरह अपन बचड़ी रोटी भी वेस्ट नहीं वेला, नाश्ता अपन बहुत ही हेल्दी बनना तैयार हो जाए। आप चाहो तो बतो तेल भी लगा सको भले, वो आप इच्छा माते हैं, पर कम तेल दे मैंने भी अच्छी बनना तैयार है, क्योंकि मसालेदार अच्छे है नहीं तो खाने मैंने बहुत स्वादिष्ट लगे। तो प्याज का कलर कितना सुंदर दिख रहे देखो। अब बहुत बार एड़ो हुए अपन घर में रोटी बचोड़े नहीं हुए तो पचा पका ही करा, या अपना बच्चा ने रोटी खानी अच्छी नहीं लगे, ब्रेड और नाश्ता ज़्यादा अच्छा लगे, आप कोई भी एक ब्रेड ले लीजिए, ब्रेड के साथ भी हो नाश्ता बहुत ही अच्छा बनना तैयार वाला। इन्हें ऊपर अपने लगा दी होना। और दूसरा तरीका है कि आप ब्रेड बना सको, बहुत इजी तरीका हो भी। बच्चा ने ब्रेड खानी भी अच्छी लगे तो बच्चा पेट में ब्रेड भी जाए फ्री, आते आते दाना भी जाए फ्री, तो प्रोटीन पूरा मिल जाएगा। और ब्रेड बनाने फायदा है आप इन्हें दो ही तरफ लगा सको। तो तवा अपना गर्म हो है, थोड़ा सा आप तेल लगा ली माते, तो उससे तेल लगा आप जिन साइड में लगाए आप ब्रेड रखे वह साइड अपन नीचे रखा पर दूसरी साइड में भी अपन इन तरह लगा देंगे। तो आप चाहते हैं ब्रेड और टोस्ट बनाने भी दे सको, टोस्ट भी अच्छा बढ़िया करें, ग्रिलर में डालना आप टोस्ट भी बना सको। आप तेल बटर या घी कुछ भी लगा सको, जो आपके बच्चा ने पसंद हुए वो आप लगा सको। ये बहुत जल्दी जल्दी बनना तैयार हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लग गया करे। एक साइड जो ही पक जाए पलट दी होना, हल्का हल्का पानी दबा देना, जिन्हों का इनमें थोड़ा पानी कस वाला के तो सब घुस जावेला। तो दो ही साइड देखो बहुत अच्छा कलर आई गया है, इन्हों भी बहुत अच्छा कलर आई गया, अटीने भी अच्छा कलर आई गया। इन्हें अपन निकाल लेवा। अब मैं आपने तीसरे तरीकों बनाने बताऊँ। सब पहले आप हल्का सा तेल लगा लीजिए। आपके अंदर रोटी भी बचोड़ी नहीं हुए, ब्रेड भी नहीं है, तो पता आपका ही करोला। अब जो गोल बनाया आप इन गोल ने आप तो मत इन तरह लगा देना, इन तरह अपने फैला देना। जितना पतला फैलानी चाहे उतना पतला फैला देना, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना। इन जो उत्तपा बनाना तैयार करा क्या उन साबु बनाना तैयार कर लेना। आराम में देखो गोल गोल बनना तैयार हो जाएगा। नाश्ता अपन स्लो और मीडियम के बीच में रखने सीखा लाएंगे। ये सब नाश्ता अपना हेल्दी बनना तैयार हो रहा है, बहुत कम घी तेल जमाए बनना तैयार हो जाएगा। मैं नॉन स्टिक तवा में तो बना रही हूँ, आप दूसरे तवा में तो बनाओ, चाहे लोअर तवा में तो बनाओ, तो उन टाइम आपका एक जाडो पेंदर तवो लीजो, मतलब तवा जाडो होना चाहिए थिकनेस रे मायने, तो उनमें आप अच्छा बनना तैयार वेला, छटाला नहीं होना। तो आप देख रहे हो साग अपन एक ही खाने रे मायने, इनमें गेहूँ भी हो गया, चावल भी हो गया, 5-6 तरह दाला भी होगी, और 4-5 तरह सब्जियां होगी है, और जो भी सामान आप यूज करिए वो सब अपन घर में आसानी मिल जाया करे, और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट बनना तैयार होया करे। आप अपने घर में जरूर बनाने ट्राई करजो। तो आपने हमारी रेसिपी काढ़ी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखने मैंने जरूर बताइजो। मिला सा बेर अड़े दूजा वीडियो रमाने, जब तक राम राम सा।